फैक्ट्स अबाउट अमेज़न रेन फॉरेस्ट। 1. अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है। ये 9 देशों में फैला है: ब्राजील, पेरू, कोलंबिया, वेनेजुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गियाना, सूरिनामे और फ्रेंच गियाना। 2. अमेज़न पृथ्वी पर नोन स्पीशीज में से अराउंड 10% का घर है। इसमें काउंटलेस प्लांट और एनिमल्स की प्रजातियां हैं, जिनमें से कई की खोज अभी बाकी है। 3. अमेज़न रिवर की कुछ ट्रिब्यूटरीज का पानी घुले हुए ऑर्गेनिक मटेरियल की प्रेजेंस के कारण गुलाबी दिखाई देता है। 4. अमेज़न रेन फॉरेस्ट पक्षी प्रेमियों के लिए पैराडाइज है, जहां 1300 से अधिक डॉक्यूमेंटेड बर्ड स्पीशीज हैं। 5. ऐसा माना जाता है कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट की गहराई में बाहरी दुनिया से अनकॉन्टैक्टेड कई ट्राइब्स रहते हैं।